देखिए हमारे सूजी टोस्ट कितने क्रंची बने हैं और ये क्रंची होने के साथ साथ बहुत टेस्टी भी बनते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सपना। वेलकम टू माय चैनल ऑनलाइन किचन। आज हम सीखेंगे सूजी टोस्ट बनाना। सूजी टोस्ट बनाना बहुत ही आसान है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो आइए हम सूजी टोस्ट बनाना स्टार्ट करते हैं। सूजी टोस्ट बनाने के लिए हमें चाहिए 3/4 कटोरी सूजी, मतलब कि आधे से थोड़ी सी ज्यादा, और 3/4 कटोरी दही। जितनी हम सूजी लेंगे उतनी ही दही ले लेंगे। आधा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार, 2 टेबलस्पून हरा धनिया, 2 टेबलस्पून टमाटर बारीक काटे हुए, 1/4 चम्मच लाल मिर्च, बटर तलने के लिए, 2 टेबलस्पून शिमला मिर्च, 2 हरी मिर्च बारीक काटी हुई और ब्रेड स्लाइस। सबसे पहले हम दही और सूजी को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे नमक, लाल मिर्च, टमाटर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च ना डालिए, हरा धनिया। हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। हम इसको 5 मिनट के लिए रख देंगे, इससे हमारी सूजी फूल के तैयार हो जाएगी। 5 मिनट हो गए हैं। अब हम इनको ब्रेड स्लाइस पे लगा लेंगे। ऐसे ही हम इसको दूसरे ब्रेड स्लाइस पे भी लगा लेंगे। इस तरह से हम सारे ब्रेड तैयार कर लेंगे। हमारे ब्रेड स्लाइस बिल्कुल तैयार हैं। इतने मटेरियल से हमारे 6 ब्रेड तैयार हुए हैं। अब हम इनको तलेंगे। सबसे पहले हम एक नॉन स्टिक की तवा या पैन ले लेंगे, गैस ऑन कर देंगे और तवे को गर्म होने देंगे। हमने पैन को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, सिर्फ मीडियम गर्म करना है और गैस की फ्लेम को भी हम मीडियम रखेंगे। अब हम पैन पे बटर लगा देंगे और इसको अच्छे से फैला देंगे। अब हमारे ब्रेड इस पे रख देंगे और इस बात का ध्यान रखें, सबसे पहले हम जिस साइड पे मटेरियल लगा है उस साइड को नीचे रखेंगे। इसको हल्का हल्का दबा देंगे ताकि ये चारों ओर से सिक जाए और बीच बीच में चेक भी करते रहेंगे कि हमारे टोस्ट जल ना जाए। ब्रेड की दूसरी साइड भी हम बटर लगा देंगे। हमारे ब्रेड अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इनको पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इनको सेक लेंगे। वैसे तो हम इनको फुल फ्लेम पे भी बना सकते हैं, लेकिन अगर हम गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे तो ये ज़्यादा क्रंची और टेस्टी बनेंगी। हमारा ब्रेड बिल्कुल तैयार है। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह से हम अपने सारे ब्रेड तैयार कर लेंगे। अब इसको हम बीच में से काट लेंगे, इससे ये देखने में थोड़ा अच्छा लगता है और खाने में भी आसान हो जाता है। सूजी टोस्ट बिल्कुल तैयार हैं। ये बिल्कुल झटपट बन जाते हैं। आप इनको 5 मिनट में तैयार करके खिला सकते हैं और खा सकते हैं। आप इनको जरूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस जरूर बताएं। आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस वीडियो को देखकर बड़ी ही आसानी से सूजी टोस्ट बना पाएंगे। मेरा चैनल ऑनलाइन किचन सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में।